दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया में एक ऐसा भी पक्षी है जिसके पंख नहीं होते और वो उड़ भी नहीं सकता, लेकिन इसके नाम से जो है एक पूरे देश के लोगों को संबोधित किया जाता है और इसी के नाम से मिलता जुलता जो है वो एक फल भी होता है। दरअसल हम बात कर रहे हैं कीवी की। जी हाँ, इस पक्षी का नाम कीवी है और यह न्यूजीलैंड में पाया जाता है। न्यूजीलैंड में पाया जाने वाला यह पक्षी जो है वहाँ का राष्ट्रीय पक्षी है और वहाँ के निवासियों को विश्व के अन्य भागों में जो है वो कीवी नाम से बुलाया जाता है। और कीवी जो है वो एक ऐसा पक्षी है जिसके पंख नहीं होते और ना ही जो है ये उड़ सकता है। तो कैसा लगा आपको ये फैक्ट, कमेंट करके बताएं और ऐसे ही और अमेजिंग से फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।